नमस्कार भाई दोस्तों अब अब जाति देख कर पगड़ी उछाली है या धर्म देख कर पगड़ी उछाली है इस सवाल का जवाब वीडियो दिखाएंगे आपको देखना उस वीडियो को थोड़ा ध्यान से उस वीडियो को भी बहुत सवाल उठेंगे उठेंगे उठाएंगे सवाल बिल्कुल गए क्यों थे क्या लेने गए थे किसने बुलाया था वहां पर जाकर पगड़ी की बेजती करवा रहे हैं क्यों करवा रहे हैं दूसरी बात सीमा इधर के इनकी बुआ की लड़की है भाई बीजेपी के नेता उसकी सपोर्ट में खड़े हो गए शीमा इधर को नहीं भेजा जाएगा क्यों जबकि उसके कनेक्शन खुद उसका वकील है मोमिन मलिक वो बोल रहा है कि सीमा है इीगल तरीके से इंडिया के अंदर आई है ना उसके पास पासपोर्ट है ना वीजा है दूसरी बात बात वो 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 जमानत पर या होकर यहां खुलेआम घूम रही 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 है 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 पाकिस्तान से इंडिया माने के रस्ते बता बता सबसे बड़े शर्मनाक क्यों उसके पास कुछ भी नहीं क्यों नहीं भेजा जा रहा है उसको उसकी सपोर्ट में क्यों है उसके कनेक्शन कश्मीर से निकल रहे हैं कश्मीर से कनेक्शन निकल रहे हैं उसके खुद उसका वकील बोल रहा है कि फोन रिकॉर्डिंग चेक की जाए क्यों नहीं चेक की जा रही क्यों कौन नहीं चाहता इसका चेक हो

ये तुम्हारी जो एजेंड थी ना वो शेख हसीना जो हिंदुओं को वहां पे लेके ले जा रही थी हिंदुओं को जो काम दिए जा रही थी सब अच्छी अच्छी है उसको बुलाया है और बांग्लादेश एक बहादुर है और बांग्लादेश मुसलमानों को मुल कर हमदी से नहीं कबूतर मत जाना तुम्हारी किसी के साथ बनती है बांग्लादेश के साथ तुम्हारी नहीं बनती श्रीलंका के साथ तुम्हारी नहीं बनती चाइना तुम्हें वैसे धोखा हुआ है नेपाल के साथ तुम्हारी पाकिस्तान ने तुम्हें जब से पाकिस्तान आजाद हुआ है, तुम्हें जो है ना वो पंजाबी में कहते हैं डाल के रखा हुआ है तुम किसी के साथ के साथ तो बना रखो किसी एक के साथ बना के रखो हर कोई तुम्हें ठोकरे पे लगा हुआ है बांग्लादेश ये और खबरदार तुम्हें बांग्लादेश के खिलाफ बातें की तो बंगाली जो है ना बंगाली को तेरा ऐसा हशर करेंगे तो याद रखेगा

कहीं पे किसी कंट्री में तो मुझे बता बताऊंगा मैं वो क्या करता ये यार इसको बुलाते क्यों है मेरे ये चीज समझ में नहीं आई अभी तक इस पत्रकार को बुला लेते हैं जी ठोक कर जाता रहता है इनसे जवाब नहीं दिया जाता बड़े कमाल की बात ये है कि जवाब नहीं दिया जाता क्योंकि टीआरपी का रोला बाबू भैया टीआरपी पैसे मिलते हैं गाली खाने के गाली खाने के पैसे मिलते हैं ताकि ये दिखा सके ये एक भानमंडिया के दलाल का अब तो दलाल नहीं कहेंगे उसको क्योंकि उसका जमीर जग गया एक अंध भगत को है ना जरूर सुना चाहिए और फिर वो वीडियो जरूर देखना जो दिखाएंगे आपको ये वो सवाल है जो ये सोचने पर मजबूर करता है कि हम पत्रकार समाज को बनाने निकले हैं या समाज को तोड़ने के लिए जी तो जी न्यूज़ के जो संपादक है जो जी न्यूज की संपादकीय टीम है और जो पूरा संस्थान है एक बार फिर सवालों के दायरे में है पत्रकार विश्व दीपक ने जी न्यूज पर बेहद संगीन आरोप लगाते हुए अपने पद से इस्तीफा दे दिया है जी तो विश्व दीपक ने लिखा प्रिय जी न्यूज एक साल चार महीने और चार दिन बाद अब वक्त आ गया है की मैं आपसे अलग हो जाऊँ हालांकि ऐसा पहले करना चाहिए था लेकिन अगर अब भी नहीं किया तो खुद को कभी माफ नहीं कर सकूंगा मैं पत्रकार होने के साथ साथ उसी देश का एक नागरिक भी हूं, जिसके नाम अंध राष्ट्रवाद का जहर फैलाया जा रहा है और इस देश को गृह युद्ध की तरफ धकेला जा रहा है जेएनयू छात्र संघ अध्यक्ष कन्हैया कुमार के बहाने मतलब के कमाल की बात है किसी का तो है भाई किसी का तो जमीर चक है, है अपने पद से इस्तीफा देता हूँ विश्व दीपक ने अपने इस्तीफे में जी न्यूज की पत्रकारिता पर गंभीर सवाल उठाते हुए आगे लिखा है कि लोग उन्हें छी न्यूज का पत्रकार कहने लगे हैं। लेकिन सवाल ये है कि एक पत्रकार के तौर पर हमें क्या हक है कि किसी को देशद्रोही की डिग्री बांट दी जाए ये काम तो न्यायालय का है ना कुमार समेत जे के कई छात्रों को हमने लोगों की नजर में देशद्रोही बना दिया अगर कल को इनमें से किसी की हत्या हो जाती है तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा हमने सिर्फ किसी की हत्या और कुछ परिवारों को बर्बाद करने की स्थिति पैदा नहीं की है बल्कि दंगा फैलाने और गृह युद्ध की नौबत तैयार कर दी है इसका भी नाम विषय दीपक नाम इसके दीपक नाम आता है अब सबसे पहले ना एक वीडियो दिखाते हैं आपको वीडियो देखो Não, não, não.

उसी ने गिराया पगड़ी को गए क्यों क्या लेने गए थे किसने बुलाया था किसने बुलाया था कर दिया घोषित अब ध्यान पहलगा अटका भी इस पर चला जाएगा पूरा यूपीआ भी इसमें लगा रहेगा लगा रहेगा इसमें ट्रैक्टर मार्च प्राण मार्च ये मार्च वो मार्च चलते रहेंगे ये टीआरपी के जो नकली धंधे हैं ना पगड़ियों को बदनाम मत करो खाली टीआरपी के चक्करों में आप लोगों को क्या राय है इसके बारे में आप अपनी राय रखना आप किराएगा इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत श्रीकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दोस्तों ऑफिशियल दीपक यूट्यूब चैनल बात हक और सच की करेंगे हक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की ज़िम्मेदारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह